अगर बेस्ट एक्टर का अवार्ड देना हो ना तो तुम टीवी सीरियल वाले को दो, बॉलीवुड वाले को देने का क्या ही मतलब है। उनसे 10 गुना बेटर एक्टिंग तो ये आंटी कर रही है। इसे बोलते हैं खुद के गले में फांसी लगाना। टीवी सीरियल वाले भी ना ये वो चीज करते हैं जो तुमने कभी सोची भी नहीं होगी। कोई धरती पे चांद लेके आ जाता है तो कोई एक थप्पड़ में पर्दे से फांसी लगा लेता है। अरे बस कर भाई। और अभी ये आंटी आ गई। पता है जितनी भी यूनिक चीजें हैं ना सब इन्हीं लोगों में भरी पड़ी है।